उम्मीद करता हूँ कि नाज़रीन आप सारे खैरियत से होंगे। आज का व्लॉग शुरू करते हैं अल्लाह ताला के नाम, फ़ज़ल, करम और शुक्र के साथ। आज का व्लॉग आपके लिए खुशखबरी है कि डिस्ट्रिक्ट कसूर में गंदम की कटाई शुरू हो चुकी है। हमारे इलाके का ये फर्स्ट एकड़ आज काटा जा रहा है, तो मैंने सोचा कि अपने व्यूवर्स को दिखाऊं कि हमने गंदम की कटाई शुरू कर दी है। गंदम खड़ी हुई है इसलिए इसको रैपर से कटवाया जा रहा है। अगर थोड़ी बहुत गिरी होती तो इसको हम हाथ से कटवाई भी करवा लेनी थी इसकी, लेकिन बिल्कुल गंदम ठीक ठाक खड़ी हुई है तो इसलिए इसकी कटवाई रैपर से करवाई जा रही है। मौसम की बात करें तो मौसम आज काफ़ी ख़राब है। कभी बादल आ जाते हैं, कभी साफ़ हो जाता है, लेकिन अभी बिल्कुल एक जैसे बादल लग रहा है कि अभी बारिश आई। आज गर्मी भी काफ़ी ज़्यादा थी, जिसे बोलते हैं पंजाबी में मूसड़ लग गया है ऐसी। तो बादल, कभी बिजली गर्जना चमकना शुरू हो जाती है, कभी गर्जना शुरू हो जाती है। तो इसलिए जिन लोगों की गंदम बिल्कुल तैयार है उनसे गुजारिश है कि जल्दी जल्दी इसे कटवाएं और इसको संभालें, क्योंकि लेट करना नुकसान हो सकता है, फ़ायदा नहीं हो सकता। तो आइए आपको आगे दिखाते हैं। टाइम की बात करें तो शाम के 6:02 हो चुके हैं। तो हम अपने खेतों में आए हुए हैं और आपको दिखा रहे हैं कि गंदम की कटाई किस तरह की जाती है रैपर के साथ। ये आप अगर देख सकें, तकरीबन ये 5 फीट का होता है। एक साइड पे ट्रैक्टर आ रहा होता है, रैपर काट के इसको दूसरी तरफ फेंक रहा होता है। आपको वो दिखाते हैं कि किस तरह वो ट्रैक्टर इसकी कटाई, रैपर जो है ना, कटाई करके दूसरी तरफ फेंक रहा है। ये सारी कट गई है, ये ज़रा देखें। अभी वो ट्रैक्टर चलाता भी आपको दिखाता हूँ। इस्लाम भाई से भी आपकी मुलाकात करवाता हूँ। ये सारा वो सीन है। तो आइए इस्लाम भाई के पास चलते हैं। एक पास पहुँच चुका हूँ। अस्सलाम वालेकुम भाईजान। वालेकुम सलाम। की हाल है? इस्लाम ठीक है? अल्लाह का शुक्र है। अच्छा, तो कटाई फिर शुरू करती है? हाँ जी, रैपर अपना आपदा है देखा तो आपदा ही है। आपदा ही है? हाँ जी, किहड़े ट्रैक्टर तेनू लाया है? जी तुम देख सकते हो, ये 240 है जी। तो नाज़रीन ये 240 MF है, इसके साथ रैपर लगाया गया। इस्लाम भाई 240 से सही रैपर चलता है? अल्लाह दे हुक्म नाल। अल्लाह के हुक्म नाल जी, अच्छा, तो गंदम सही पक गई अपनी? अल्लाह दे हुक्म नाल। अच्छा, इसको लेट करना नुकसान ही होगा, फायदा तो नहीं होता? जी देखो, मौसम दे लिहाज उच्ची बोले ना जरा। मौसम दे लिहाज नाल हर चीज़ जेड़ी है अपने अपने वक्त ते अपने अपने वक्त के साथ। देखें ये पूरे हथियार हाथों में पकड़े हुए हैं। रैंच, थोड़ा, ये इसको क्या बोलते हैं? पाना। इसको क्या बोलते हैं? पाना। पाना। और साथ में ये दरांतरी, दांतरी कि दरांतरी दांतरी। तो इस्लाम भाई हमें चला के दिखाएंगे आप कि किस तरह काटा जाता है इसको? गंदम को चलें जी, आपको दिखाते हैं किस तरह काटा जाता है। जरा क्लोज करके, बड़ा प्यारा जगह। जी तो ट्रैक्टर किस तरह ये रैपर के साथ गंदम काटी जा रही है। उस तरफ ट्रैक्टर जा रहा है, ये अपनी राइट साइड पे गंदम को फेंक रहा है। तो ये वहाँ तक काट के हम ले गए हैं। तो इसी तरह ये रैपर के साथ गंदम की कटाई की जाती है। तो आपको मज़ीद दिखाते हैं, आगे आ जाएगी। आपको दिखाया किस तरह रैपरिंग की जाती है, यानी कि गंदम को रैपर के साथ काटा जाता है। अभी ये देख लें, गंदम इस तरह लाइनों में पड़ी हुई है। इसको बाद में गठलियों की सूरत में इसको बांधा भी जाएगा। इस्लाम भाई कदों बनना गया पाना इंशाल्लाह 2-3 दिन की कपड़ों उन्होंने फिर नहीं बना, यानी कि 2-3 दिन की धूप लगाने के बाद इसको हम जो है ना सुबड़ में बनाएंगे। जी सर। सुबड़ किस चीज़ के बने होते हैं? पराली के सुबड़ बनाए जाएंगे। और उसके साथ कितनी गठलियाँ बनाएंगे हम? तकरीबन 30 से 35 किलो। 30 से 35 किलो की इतनी बड़ी गठलियाँ होंगी। तो इस्लाम भाई सही तजर्बा रहा फिर ट्रैक्टर का? अल्लाह दे हुक्म नाल सही है ना? इंशाल्लाह आज तो तकरीबन 2008 तो लेके 9 तो। इस्लाम भाई बड़े एक्सपीरियंसेबल, यानी कि इस रैपर को चलाने के जो है ना, गांव में सबसे पहले हमने, हमारे गांव में सबसे पहले इस्लाम भाई ये रैपर को लेके आए थे और अपने ट्रैक्टर पे चलाया था। 2008 मॉडल रैपर है। 2008 मॉडल रैपर, बड़े संभाल के रखा हुआ है। बड़ी बात इस्लाम भाई, आपने उस वक्त का भी संभाल के रखा हुआ है, यानी कि 8 मॉडल रैपर है जी।
तो फिर 2000 भी हो गया। जब आप रैपरिंग करते हैं तो घट्टा वगैरह तो बड़ा डलता होगा, जी, तो फिर कपड़ा लगा लेते हैं। मास्क वगैरह लगाया करें, अपनी हिफाजत जरूर किया करें, ठीक कपड़ा है। लगा लेते हैं। हाँ कपड़ा भी कहते हैं भाई, कहते हैं लगा लेते हैं भाई आप बहुत। ये हाथों पे क्या हुआ है? ये तो वैसे तेल तूल तेल तूल चेंज करने के लिए देखें आज हाथों पहला की, दिन था ना इसलिए तो पता है क्योंकि मैंने आपको बताया हमारे इलाके की ये पहला एकड़ है जिसको आज ये रैपरिंग जिसके की गई है। आज बैसाख की 2 तारीख है, वसाख की 2 तारीख, तो दूसरी है आज 14 तारीख, यानी कि अप्रैल की 14 तारीख, बैसाख की 2 तारीख है। बैसाख की 2 तारीख को हमारे इलाके का ये पहला एकड़ जिसको हमने रैपर के ज़रिए कटवाया। तो उम्मीद करता हूँ कि नाज़रीन आज का व्लॉग आपको पसंद आया होगा। अगर हमारा व्लॉग आज आपको पसंद आया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ लगे बेल आइकन के बटन को हल्का सा पुश कर दें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। इन्हीं अल्फाज के साथ छोटों से प्यार, बड़ों को सलाम। शोएब भाई को दीजिए इजाज़त जी। देखिए ये ज़रा दाने चेक करें, इस्लाम भाई दिखा रहे हैं, वाह क्या खूब मोटे मोटे दाने हैं। ये झाड़ इंशाल्लाह काफ़ी ज़्यादा अच्छा निकलेगा इंशाल्लाह। अल्लाह तंदुरुस्ती देवे कि झाड़ अच्छा है इस दफ़ा, यानी कि सूखा नहीं लगा, पानी की कमी तो बारिशें इस दफ़ा काफ़ी ज़्यादा हुई हैं जी। तो ये काफ़ी अच्छी कनक गंदम पा गई। आप हमारे नाज़रीन को क्या कहना चाहते हैं? हमारे चैनल को क्या करें? सब्सक्राइब करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नाल लगे हुए घंटी के बटन को ज़रूर दबाना ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इन्हीं अल्फाज के साथ छोटों से प्यार, बड़ों को सलाम। शोएब भाई को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़ नासर।